सो बेसिकली गाइस अभी हम लोग जा रहे हैं और यहाँ पे गवर्नमेंट स्कूल का नाम हम लोग नहीं बता सकते बिकॉज मना किया है। सो गवर्नमेंट स्कूल के बच्चों के साथ थोड़ी सी बात करेंगे, ठीक है, उनसे जानेंगे चिल्ड्रंस डे पे कुछ इंटरेस्टिंग बातें होंगी, उनके लिए कुछ टॉफीज़ वगैरह उनको डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, ठीक है। उनको कोविड के जो वो सारी चीज़ें हैं वो थोड़ा सा भी हमें अवेयरनेस फैलानी है। तो यस चलते हैं और दिखाते हैं आपको आगे का इंटरव्यू, आगे के ब्लॉग में जुड़े रहिए। सो हे गाइस, हाउ आर यू? माय नेम इज़ नमन पालीवाल एंड शुरू करते हैं आज के चिल्ड्रंस डे के ऊपर एक स्पेशल एपिसोड है। और हमारे साथ कुछ बच्चे बैठे हुए हैं जो सेकंड एंड थर्ड क्लास के स्टूडेंट्स हैं और आज इनसे थोड़ा एक्सपीरियंस जानेंगे बिकॉज बच्चों के वापस स्कूल खुल चुके हैं और ऑफलाइन बच्चे आ चुके हैं। तो सबसे पहले बच्चों अपना नाम बताओ और अपनी क्लास बताओ। माय नेम इज़ दीपमाला, मैं कक्षा 2 में पढ़ती हूँ। क्या कोई बात नहीं, नाम बताओ, नाम और क्लास, है ना। मेरा नाम मधु, मैं कक्षा 1 में। माय नेम इज़ रानू, मैं कक्षा 3 में पढ़ती हूँ। मेरा नाम जोया, मैं कक्षा 1 में पढ़ती हूँ। सो बच्चों मुझे बताओ कि अभी कोरोना था, आपको याद है ना कोरोना था, तो ऑनलाइन हमारे स्कूल सब बंद थे, हम ऑनलाइन पढ़ते थे ना, और आपके टीचर्स भी आपको पढ़ाने आते थे, है ना, आपकी लाइक जो शीट्स लेते थे। तो आपको उस समय ज़्यादा अच्छा लगता था पढ़ना या अभी आप अपने स्कूल में आके पढ़ रहे हो आपको तब अच्छा लग रहा है? हमारी स्कूल में आके हमें बहुत अच्छा लग रहा है, अच्छी पढ़ाई होती है हमारी। हमें स्कूल में आके बहुत अच्छा लगता है, मैम बहुत बढ़िया शिक्षा देती है, बहुत अच्छी पढ़ाई करवाती है। वेरी गुड। तो बच्चों मुझे बताओ कि अगर आपको एक दिन के लिए, ठीक है, टीचर बना दिया जाए, आपको मैम बना दिया जाए अपने स्कूल की, ठीक है, तो आप क्या क्या चेंजेस करोगे या आप बच्चों के लिए क्या क्या करना चाहोगे? मैं बच्चों को अच्छी शिक्षा दूंगी, मास्क लगवाऊंगी और मैम जो हमें जॉगिंग कराती है वो करवाऊंगी, मास्क लगवाऊंगी और एक एक हाथ की दूरी रखाऊंगी। वेरी गुड। मैं मैम के तरह अच्छी पढ़ाई करवाऊंगी, शिक्षा दूंगी और मैम रोज सैनिटाइजर मास्क लगवाती है वो करवाऊंगी, एक हाथ की दूरी बनवाऊंगी और मैम सुबह प्रार्थना और है ना जॉगिंग करवाते हैं ना वो करवाऊंगी। वेरी गुड। तो बच्चों अब आप हमें बताओ कि आपके जीवन का लक्ष्य क्या है, कि आपने बड़े होकर आपको क्या बनना है? आपने सोच लिया होगा, तो क्या बनना है आपको बड़े होकर के? टीचर्स। आपको टीचर बनना है। पुलिस। आपको पुलिस में जाना है। वेरी गुड। तो बच्चों अब मुझे बताओ कि जो कोरोना आया था, ठीक है, तो आपको 2 चीज़ सिखाई गई है स्कूल में ना, आपकी मैम ने आपको सिखाया है, क्या क्या सिखाया बताओ? कि मास्क पहनना चाहिए, है ना। हाँ, मास्क पहनना चाहिए, सैनिटाइज करना चाहिए, एक एक की दूरी हाथ रखना चाहिए। वेरी गुड। आप? मैम ने सिखाया कि एक हाथ की दूरी बनाए रखा करो और सैनिटाइजर मास्क उपलब्ध किया करो। वेरी गुड, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा बच्चों कि आपके तरफ से, ठीक है, आपकी तरफ से आपके टीचर्स ने बहुत कुछ किया है, आपको पढ़ाते हैं, डेली पढ़ाते हैं ना, आपके घर पर भी आए थे शीट्स लेने, आपको पढ़ाया भी है, तो आप अपने टीचर्स के लिए कुछ कहना चाहोगे? आपकी मैम के लिए, आपके सर के लिए? मेरी मैम बहुत अच्छी है, हमें बहुत अच्छी शिक्षा देती है, हमें बहुत अच्छा पढ़ाती है, ना गंदी बात किसी को भी नहीं कहने देती है। हमें मैम बहुत अच्छा पढ़ाती है, बहुत अच्छी शिक्षा देती है। वेरी गुड बच्चों, थैंक यू सो मच। सो इसी के साथ आज के इंटरव्यू को समाप्त करते हैं और इंटरव्यू समाप्त करने के पहले मैं आपको बताना चाहूँगा 11 नवंबर को बाल समारोह करवाया गया जिसके अंदर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ और कल्चरल एक्टिविटीज़ करवाई गई। उसी के अंतर्गत तीनों छात्राओं ने पुरस्कार प्राप्त किया, तो आप सभी को बधाई। थैंक यू सर। थैंक यू सर। थैंक यू सर। ओके, थैंक यू बच्चों एंड थैंक यू, गुड बाय। देखो इन्हें ये है ओस की बूंदें, पत्तों की गोद में आसमां से कूदे, अंगड़ाई ले फिर करवट बदल कर, नाजुक से मोती हंस दे फिसल कर, खो न जाएंगे
तारे जमीन पर। ठीक है। और यार बड़ा अच्छा लगता है जब बच्चों के साथ बात करते हैं, बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करते हैं, उन्हें कुछ सिखाते हैं, उन्हें कुछ बताते हैं अबाउट सो मेनी थिंग्स। तो बड़ा एक प्यारा एक्सपीरियंस रहता है। एंड आई होप, एंड मैं आई एम नॉट लाइक जीनियस और आई एम नॉट अ स्पेशलिस्ट, तो मैं आपको एडवाइस करूँ, बट या अगर आप चाहो तो चिल्ड्रंस डे पे कुछ एक छोटी सी एक्टिविटी कर सकते हो अपने आसपास के भले नेबर्स के बच्चों के साथ, है ना, तो बड़ा फन होता है। तो लाइक अभी हम लोगों ने एक एक्टिविटी की है, तो थैंक यू गाइस एंड इट्स शूट इज पैक अप। थैंक यू गाइस, हैव अ नाइस डे, गुड बाय।